kill it. Royce. तो हर चीज को बिजनेस बना देना यार. Now it was very tough and very chilled, but even then that was like a big adventure and we enjoyed it a lot because these moments rarely come in life. और अब मैं आपको अपने रूम्स दिखाता हूँ, कितने प्यारे रूम्स हैं. भाई जैसे यहाँ पहुँचे हैं बुरी हालत हो गई है. ठंड इतनी ठंड है ना, इतनी ठंड है, बहुत बुरी हालत है. ब्यूटीफुल प्लेस है जी, ब्यूटीफुल प्लेस है जी, मज़ा ही आ गया. चल आ गया बस. और भाई लोगों क्या हाल चाल है. पहले तो हर हर महादेव, हर हर महादेव. इतना मज़ा आ रहा ना यार यहाँ पे, मस्त मौसम हो गया है. धूप खिली हुई है लेकिन ठंड बहुत है. तो आज मनाली की पहली सुबह. अभी हम जा रहे हैं मॉल रोड. मॉल रोड में देखेंगे, सुना है बहुत फेमस है मॉल रोड मनाली का घूमने के लिए, तो वहाँ पे जाके देखते हैं अभी हम. उसके बाद आपको आगे की जगह दिखाएंगे. ये आ गया जी मॉल रोड यहाँ का, मनाली मॉल रोड. पापा कितने गए?
कितने अंडों का? 2 ब्रेड 2 अंडे, 4 कर दो। नहीं, कितने करने हैं? 5 करने हैं ना? मैं खाना है, 5 कर दो। तो हमने जाना था जी पहले अटल टनल, अब चेंज ऑफ प्लान्स हो गया। अभी हम रोहतांग पास जा रहे हैं, वहाँ से कोकसर होते हुए फिर अटल टनल से आगे सिसु जाएंगे। तो ये थोड़ा प्लान चेंज किया हमने। पहले हमारा रोहतांग पास का कोई प्लान नहीं था, फिर हमने सोचा कि चले यार अभी सेठल नहीं जाना तो रोहतांग पास होके आते हैं। इनका ध्यान फोटो की तरफ ही है बेचारे, यही देखी जा रहे हैं। तो गाइस आई एम रियली फीलिंग वेरी एक्साइटेड। आपको बता रहा हूँ कि मैं रोहतांग पास जा रहा हूँ, रोहतांगला जा रहा हूँ। हम अटल टनल यहाँ से नहीं जाएंगे, हम जब वापस आएंगे तब अटल टनल को हम कवर करेंगे। और ये लास्ट पेट्रोल पंप है यहाँ का, देख लीजिए। अभी सीधा यहाँ से रोहतांग पास और वहाँ पे एकदम से चढ़ाई शुरू हो जाती है। बहुत ज़्यादा हाइट पे है वो, 13,000 फीट की हाइट पे, और वहाँ पे ऑक्सीजन लेवल बहुत ही कम हो जाता है, बहुत ही कम। मतलब कह सकते हैं जो पहली बार इंसान जा रहा है उसके लिए कम हो जाएगा वो। तो स्टे ट्यून, देखते रहिए पूरा वीडियो। बचपन में ही सब हुआ। अब इंडिया में बाहर जाना तो चल जा। अरे गाइस, तो ये देखिए क्या जिगजैग रोड दिख रहा है सामने, वो देखो दिख रहा है जिगजैग रोड। बस यहीं पे जाना है हमने, एक पहाड़ी से क्रॉस करके दूसरी पहाड़ी पर। और यहाँ से जहाँ से आपको ऊपर रोड नहीं दिख रहा वो फिर नेक्स्ट पहाड़ी पर जाता है, वहाँ पे बर्फ़ ही बर्फ़ पड़ी है। वो भी दिखाएंगे अभी आपको आगे, देखते रहिए। तो ये देखिए गाइस, बैक टू बैक 2 वाटरफॉल्स देखे हमको, एक ये गया और एक ये। बहुत ही ब्यूटीफुल वाटरफॉल्स थे यार। ये तो बहुत ही ऊपर से आ रहा था। अभी आगे एक और दिखेगा, वो तो पत्थर के ऊपर से पानी गिर रहा है, पता नहीं कहाँ से पानी आ रहा है। ऊपर पत्थर के उत्तों पानी कितों आ रहा है। आ गया बस। गैस यहाँ पे आपने एक चीज़ ऑब्ज़र्व की कि यहाँ कोई पेड़ नहीं है, देयर आर नो ट्रीज है। तो व्हाट डज दैट मीन? नो ऑक्सीजन। देख रहे हो, सिर्फ घास फूस रह गया है यहाँ पे। और यही कारण है कि यहाँ से ऑक्सीजन बहुत ही कम होना शुरू हो जाती है। और जब आप रोहतांग पास और रोहतांगला की पूरी हाइट पे पहुँच जाते हो, जहाँ पे स्नो ही स्नो होती है, वहाँ पे आपको बहुत प्रॉब्लम होती है चलने में।
सांस बहुत हैवी आती है आपको। तो गाइस देयर आर सर्टेन अमाउंट ऑफ प्रिकॉशंस विच वी नीड टू टेक टू गेट रिड ऑफ दिस एक्यूट माउंटेन सिकनेस और एल्टीट्यूड सिकनेस। तो पूरी प्लानिंग से जाइए, पूरी स्टडी करके जाइए इस बारे में, क्योंकि हमारी तो बहुत बुरी हालत हुई थी यहाँ पे। तो गाइस आई हैव अ लॉट मोर सीनिक व्यूज़ टू शो, लेकिन अगर मैं ऐसा ही करता रहा तो आई एंड अप विद 2 or 3 hours ऑफ वीडियो। तो व्हाट आई विल डू, आई विल पोस्ट अ न्यू वीडियो विद रॉ फुटेज फ्रॉम मनाली टू रोहतांग पास, so I'll post it as soon as possible in the description. Please do keep a watch. ब्यूटीफुल प्लेस है जी, ब्यूटीफुल प्लेस है जी, मज़ा ही आ गया। अभी आपको दिखाते हैं चारों तरफ। ये अभी आई है ये माड़ी, जगह का नाम है माड़ी, और रोहतांग पास से होते हुए ये जगह आती है। और हमारे पास परमिशन नहीं थी रोहतांग पास आने की, बिकॉज़ हमारा जो प्लान था वो ऑन द स्पॉट ही बना रोहतांग पास आने का। तो व्हाट वी डिड, हमें वहाँ पे पुलिस ने बताया कि यहाँ पे ईमेल आईडी पे विज़िट कीजिए आप, और वहाँ से आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। तो हमने वहाँ पे अपना DL नंबर, गाड़ी नंबर, सब कुछ, वो जो भी आपकी क्या बोलते हैं इन्फॉर्मेशन है वो सब डाल के वहाँ से हमने फिर अपना परमिट लिया यहाँ पे आने का, जिसकी फ़ीस लगी है हमारी 550 रुपीज़। तो अभी आपको हम फ्रंट व्यू दिखाते हैं। और देखो जी पैराग्लाइडिंग भी हो रही है। यार पीछे, वाह यार, मैं सोनमार्ग में तो एक ही पहाड़ था ऐसा। यार तो पहाड़ ही पहाड़ है। ये उतर गया जी, उतर गया। बहुत ही केयरफुली हमें ड्राइव करना चाहिए। ये देखिए गाड़ी मतलब चिपक गई है आपस में, पता नहीं कहाँ से गिरी है, क्या है क्या नहीं इसका सिस्टम। तो ये हिली एरियाज़ में हमें बहुत ही ध्यान से गाड़ी चलानी पड़ती है, बहुत ही ज़्यादा ध्यान से। नज़र हटी दुर्घटना घटी, बस ये तो हर जगह लिखा होता है, हर बोर्ड पे लिखा होता है। तो यू हैव टू फॉलो दिस, आई मीन वी ऑल हैव टू फॉलो दिस। तो गाइज वी आर ऑलमोस्ट देयर। रोहतांग पास रह गया है 2 किलोमीटर्स एंड वी आर ट्रैवलिंग टू कोकसर सिसु। यहाँ से ये देखिए रोहतांग पास 2 किलोमीटर एंड कोकसर 23 किलोमीटर्स। So we are almost there. तो guys finally we are here in रोहतांगला। वो देखिए सामने जो पहाड़ियाँ दिख रही हैं आपको, वो रोहतांग पास की पहाड़ियाँ हैं। ब्यूटीफुल माउंटेन्स, ब्यूटीफुल स्नो। अभी आगे तो बहुत स्नो पड़ी हुई है, बहुत ज़्यादा। यहाँ पे थोड़ा ट्रैफिक जैम था, सो हमें यहाँ पे काफ़ी देर स्पेंड करना पड़ा ऐसे ही। भाई जैसे यहाँ पहुँचे हैं बुरी हालत हो गई है। ठंड, इतनी ठंड है ना, इतनी ठंड है, बहुत बुरी हालत है। आपको व्यू दिखाते हैं, बहुत जबरदस्त व्यू है यार। चलो आओ। मैनो आ जाओ। बिल्कुल सही है अभी।
करो। पापा लो। नहीं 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 बढ़िया मत उतार। ओ यार बड़ा ही खतरनाक एक्सपीरियंस था। बोला नहीं जरा इतनी ठंड है, हाथ ठर चुके हैं। अच्छा सांस नहीं आ रही। अमायरा आर यू ओके मेरा पुत्र? अच्छा रिशु हाउ वाज द एक्सपीरियंस पुत्र? वर्स्ट एक्सपीरियंस। वर्स्ट व्हाई? बिकॉज इट वाज वेरी कोल्ड राइट? मम्मी बहुत बढ़िया मजा आया ना? मेरे को तो मजा आया। Now it was very tough and very chilled, but even then that was like a big adventure and we enjoyed it a lot because these moments rarely come in life. This is the first time. I am 34 years old. Yeah. This is first time I am here. I think the temperature is in minus here. हाँ Now we are having this kaju and badam so that energy may come again. Now we are extremely tired. बादाम Anyhow, the experience was very adventurous and beautiful. Thank you so much. God bless you. तो चलिए मिलते हैं जी। अब हम चंद्रा वैली कोकसर वहाँ पे लंच करेंगे अब। तो रोहतांग पास पूरा क्रॉस करके हम पहुंच गए हैं कोस्टर और हमें एक ढाबा मिला है बहुत टाइम के बाद। वहाँ पे थोड़ा लंच का प्रोग्राम हम कर रहे हैं। 3:30 हो गए हैं बट अभी लंच कर लेना चाहिए। पीछे है ढाबा। आपको यहाँ का भी व्यू दिखाते हैं, बहुत अच्छा व्यू है यहाँ का भी। तो ये है जी चंद्रा वैली फूड जंक्शन जो कि है चंद्रा वैली में। ये कोकसर की जो वैली है इसे चंद्रा वैली के नाम से जाना जाता है।
बहुत ही ब्यूटीफुल वैली है जी ये। और खाना भी यहाँ पे बहुत टेस्टी था। राजमा चावल थे आपको यहाँ पे मिलेंगे, पराठा मिलेगा आपको यहाँ पे, और आलू न्यूट्री की सब्ज़ी थी, आलू मटर थे, मतलब बिल्कुल घर जैसा, कोई एक्स्ट्रा मसालेदार चीज़ नहीं थी यहाँ पे। अच्छा खाना था। और यहाँ की जो वादियाँ थी, जो यहाँ पे एक अलग ही एक महक थी यहाँ पे वादियों की। और हवा देखिए, हवा तो ऐसे चल रही थी ना कि मतलब बहुत बहुत चिल्ड हवा चल रही थी जी यहाँ पे। ਚਾਹ ਵੀ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਬਣਾ ਦੇ ਪਰੌਂਠਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚਾਹ ਵੀ चाय मिल जाएगी। और ये है जी चंद्र वैली जो होटल है, जो चंद्र वैली जो रेस्टोरेंट है उसकी बैक साइड वाटरफॉल। इट वाज अ ब्यूटीफुल सरप्राइज़ कि हमें एकदम से ये वाटरफॉल दिखा, और ये बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल था। उसके सामने ये वैली, चंद्र वैली। कोक्सर फार्म, कोक्सर कैबेज फार्म। हाँ, यहाँ लगती है बंद गोभी, कैबेज ही कैबेज लगती है इधर। एंड दिस इज़ व्हाट डू वी कॉल इज़ अ कैबेज फार्म। ये कैबेज फार्म था। यहाँ पे जो पत्ता गोभी होती है वो उगाई जाती है यहाँ पे। और ये अपने आप में ही एक बहुत ही ब्यूटीफुल रोड था, बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू था यहाँ का। ये देखिए, तो गाइस ये जो हमारे साथ साथ चल रही है, दिस इज़ चनाब रिवर, और वो रही सामने दी अटल टनल। अटल टनल का ये नॉर्थ पोर्टल है जी हाँ। ਨਿੰਮੀ ਬਾਹਰ ਕਿਤੇ ਚਲੇਗੀ, ਨਿੰਮੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੀ ਦੀ ਹੈ। ये है 2 व्हीलर 50, कार 200, SUV 300, बस ट्रक 500। स्पेशल एरिया डेवलपमेंट अथॉरिटी लाहौल एट कीलोंग। होटल हमारा जो है वो सिसु में है, और 6 किलोमीटर रह गया जी बस। तो हम पहुंच गए जी अपने दूसरे होटल, जिसका नाम है होटल त्रिवेणी। और होटल त्रिवेणी बहुत ही ब्यूटीफुल है। अभी तक तो हमें लग रहा है जो रूम्स चलो अच्छे हैं। बाकी आपको व्यू दिखाते हैं। हवा चल रही है खूब, नीचे से हवा आ रही है। अरे यार मज़ा आ गया यार, क्या व्यू है, mesmerizing रेड हो चुके हैं, बट ऐसी ब्यूटी देखने ही बनती है यार। दिस इज अ ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल प्लेस। चलो चलते हैं नीचे, बहुत ठंडा हो रहा है इधर तो यार। तो ये है जी हमारा होटल, होटल त्रिवेणी। तो
ये है हमारा सिसु का होटल। और अब मैं आपको अपने रूम दिखाता हूँ, कितने प्यारे रूम्स हैं। बस जो वहाँ का व्यू है रूम से, जो हमें विंडो से व्यू दिखता है, जो मेरे होंठ काँप रहे हैं, हाथ काँप रहे हैं, ठंड बहुत है। अभी मैं आपको व्यू दिखाता हूँ। अभी ये देखना व्यू, ये देखो जी रूम, लकड़ी का है पूरा। हाँ ये रूम का व्यू। सिसु की सड़कों पे घूमते हुए, हमारा मजा आ रहा है। अभी गिरेगी पीछे, देखना तो दूरी के बाद। ओए वहाँ पे फुल स्नो बन रही है, स्नो मोशन हुआ है। अच्छा अभी हम कल कहाँ जा रहे हैं? हम कल जा रहे हैं लंबी चाबी, कोकसर। लंबी चाबी वो कहाँ पे? की लॉन्ग। सही है।